वीडियो एडिटर्स, आपने ज़रूर किसी ना किसी वीडियो में ये फैक्ट ज़रूर देखा होगा और सोचा होगा कि यार ये बनता कैसे है। आपने उसको यूट्यूब में सर्च भी किया होगा उसका ट्यूटोरियल, बट यार आपको नाम ही नहीं पता है तो वो कैसे ही मिलेगा आपको। यहाँ पे यार लाखों प्लस यूनिक इफेक्ट्स आपको मिल जाते हैं जो कि बहुत बढ़िया है। इस वेबसाइट का नाम है आई कैंडी। ये अपने एडिटर दोस्तों के साथ यार आप शेयर कर दो और फॉलो एंड सब्सक्राइब कर लो मुझे ऐसे इंफॉर्मेटिव कॉन्टेंट्स के लिए। बाय बाय।